हेलो। हेलो सर। कहाँ से आए हो? सर मैं अरुणाचल प्रदेश दोईमुख से आया हूँ सर। ओके, क्या प्रॉब्लम लेकर आए थे यहाँ पे? सर मेरा यहाँ पे स्लिप डिस्क था L4 L5 पे। ओके। डिस्क बल्ज हो गया था। ओके। तो बहुत दर्द होता था मेरा राइट साइड पे। और ये एक्चुअली सर मतलब हम अपना कुछ काम कर रहा था, हम लोग कुछ घर बना रहा था। तो उसमें हम जो भारी सामान उठाया था, सीमेंट का बैग उठाया था, उसको उठाने के पहाड़ का मतलब पहाड़ में बहुत बारिश था, तो बारिश के वजह से स्लिप खा के हम गिरा है उसमें। तो वही से दर्द जो थोड़ा थोड़ा शुरू हो गया और इट्स बीन लाइक ऑलमोस्ट नाउ 4 months। तो ये जो क्योर ही नहीं हो रहा था। आई हैव ट्राइड फिजियोथेरेपी, बहुत कुछ दिखाया, डॉक्टर को भी दिखाया, MRI भी कराया, पर ऐसा कुछ भी उन लोग नहीं निकला हुआ। तो आपका चैनल देखा और इधर आया सर। यहाँ ठीक, ऐसा ही जॉइंट के पास मतलब पेन L4 L5 से रेडिएट होता था राइट लेग में, राइट लेग साइड में रेडिएट हो जाता था। पेन में हम आगे ऐसा बेंड नहीं कर पाता था। ओके। और फिर ऐसा बदन को भी रोटेट नहीं कर पाता था। एक दर्द होता था यहाँ पे तो नहीं होता था, यहाँ पे एक दर्द होता था वही। और ऐसा पीछे करने से भी दर्द होता था यहाँ पे। तो वही था मेरा दर्द। तो फिलहाल आपने यहाँ में कितना सेशन लिया? फिलहाल अभी मेरा यहाँ पे इसको अभी मिला के होगा मेरा 5th सेशन। 5th सेशन मतलब 4 कंप्लीट हुआ है, 5th अभी होने वाला है। 5th होने वाला है। तो 4th सेशन के बाद राइट नाउ व्हाट इज द कंडीशन? एक्सप्लेन समथिंग। कंडीशन सर अभी तो पहले से तो बहुत ज़्यादा बेहतर है अभी, क्योंकि पहले जब मैं आया था इधर पे तो 2 सेशन ऐसा कराया था, तो कुछ भी मतलब ऐसा लगा था कुछ भी हो रहा नहीं है, ठीक नहीं हो रहा है। मैं आपको भी बोला था सर कि ऐसा कुछ भी हो रहा नहीं है, ठीक नहीं हो रहा है बोला था। तो उसके बाद फिर वही आप भी तो बसार चला गया था सर। तो उसके बाद आप अब जब वापस आया, हम फिर आया, तो थर्ड सेशन करते करते थोड़ा दर्द जो कम हो गया। और 4th सेशन करते करते आज जब सुबह उठा तो ऐसा बदन झुक के देखा, मतलब दर्द तो ऑलमोस्ट नहीं था। ऑलमोस्ट नहीं, वो थोड़ा से है सर, थोड़ा माइनर। हाँ माइनर है। तो अभी आप सब कर पा रहे हैं? अभी तो कर पा रहा हूँ सर। एक खड़ा होकर सर 2 जंप मार के दिखाएंगे, जितना लंबा अब जंप मार पाए खुद ही। जंप? हाँ, मतलब उतना भी ओवर नहीं, लेकिन जितना आप मार पाए ऐसा। हाँ। दर्द है? नहीं है। और एक बार। दर्द है? नहीं है। थोड़ा ऐसे करेंगे। दर्द है? थोड़ा से है सर। माइनर? हाँ थोड़ा सा। थोड़ा बैकआर्च लाइट करेंगे। दर्द है? नहीं, माइनर है। थोड़ा से है यहाँ पे। तो पहले से कितना डिक्रीज हुआ है आपको? पहले से तो सर बहुत डिक्रीज हो गया। लाइक हाउ मच विल गिव फ्रॉम 100%? 100 to 100 from 100%। Yes। From 100% बोलने से सर 95-96% ऑलमोस्ट ठीक हो। ऑलमोस्ट डन। Yes। क्योर हो चुका है। बट 4 to 5% बचा हुआ है। Yes, sir। सो वी विल ट्राई दैट 4 to 5% को हम ठीक करने का पूरा कोशिश करेंगे। सो ज़्यादा लेट ना करते हुए आज का ट्रीटमेंट को शुरू करते हैं। आप लोगों को दिखाते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। मेरे तरफ घूम जाओ, वन साइड आ गया। अभी सर आप वॉक करके देखेंगे। अभी का सेटिंग कंप्लीट हो गया। कैसा फील कर रहे हैं, कैसा लग रहा है, देखेंगे, चेक करके बताएंगे। सर अच्छा फील कर रहा है अभी तो, बहुत रिलैक्स फील कर रहा है। बहुत रिलैक्स है। यस। अभी मैंने आपका चेस्ट भी कर दिया, यस। अपर रिब्स भी कर दिया, अपर थोरेसिक रीजन, लंबर रीजन, एंकल, नी,
शोल्डर सारा ही कर दिया मैंने, मतलब कोई पार्ट मैंने अभी तक छोड़ा नहीं है बॉडी में, जो भी आपको साइटिका के लिए ज़रूरी है वो सारा ही कर दिया है। ओके सो राइट नाउ सर हमारे दर्शकों को बताना चाहूँगा कि देखिए, जैसे गाड़ी आगे चलाना, सीधे चलाना बहुत इजी है, लेकिन रिवर्स गियर में जब हम डालते हैं तो गाड़ी को बैक लाना उतना स्पीड से हम बैक नहीं ला सकते जितना स्पीड से हम आगे जा सकते हैं। 100 स्पीड से हम आगे जा सकते हैं, लेकिन 100 के ही स्पीड में हम पीछे नहीं जा सकते। इसका मतलब ये है कि जब बीमार आता है तो आ सकता है डायरेक्टली, लेकिन बीमार को रिवर्स करने के लिए, मतलब पहले जैसा बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा करके अपने आप वो रिवर्स जाएगा, थोड़ा टाइम टेकन होगा वो। तो एज इट इज़ उनका 4 डेज सेशन लगा। इसका मतलब ये नहीं है कि सभी इंसान 4 दिन में ही अच्छा होगा। कोई 1 दिन में भी होता है, कोई 2 दिन में होता है, कोई 10 दिन में भी होता है, कोई 1 महीना किसी को लग जाता है, क्योंकि ये कायरोप्रैक्टिक है, नेचुरल ट्रीटमेंट है। और हम इनसे जानेंगे ये भी कि इन्होंने कितना इंजेक्शन और कितना पेन किलर यहाँ में लिया है। तो सर कितना इंजेक्शन पेन किलर आपने यहाँ लिया जिसके कारण दर्द? कुछ नहीं सर, कुछ नहीं लिया। बाहर पेन कमाने के लिए बाहर की दुनिया में, मतलब हमारे सेंटर के बाहर पेन कम करना है किसी को तो उसको पेन किलर या पेन का इंजेक्शन का ज़रूरत होता है सर। और हमारे यहाँ बिना पेन किलर से, बिना इंजेक्शन से ही पेन चला जाता है। तो उसका एक डेमो ये खुद ही है, इनको खुद के ऊपर ही पता चला है सारा रिजल्ट। ना तो ये मोटे हैं, ना ये पतले हैं, फिट है। तो फिट इंसान को अगर कमर दर्द हो सकता है तो किसी को भी हो सकता है। तो इसके लिए अब ये कमर दर्द के कारण यहाँ आए, जबकि MRI बहुत कुछ करा चुके थे। nga kusu ga aminge tar nya nyange oge ngul duimuk tolo dodu duimuk tolo ge nga kusi hang achitula ba saman ajeng bu utalai la oge hang achitula MRI kam pa ko hudu ja x-ray ma pa ko dubai de pe ko dopo kuma oge so tejpur so ni aku mo pu do pe tula ngul iname si mane ngul duibor pa ko ina mana ai si pas bar dok be mo ngul moko pa ko moko name mane nga ge ko se je 95% ke ale pa ko hebe pa hung do be kari ma hebe do be kari ma o dubai da nam kam dopo ma hebe ri kutame ngo sam pa ya ling chola pa adone hoge ngul so ge doctor sar sam ngo pa ya ling chola pa adone pres talodno aleja ai seram gangdang tesonia mo posito la sai sikam isar ge jiling namana ai jisu ge jiling nam palang wo sam kam koi ja pa aj de pres talod. Thank you.